बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीवर्स, हम जा रहे हैं जी आउटिंग पर, थोड़ी बच्चों के साथ। शाम के तकरीबन आई थिंक 6:45 बज रहे हैं और दिन में तो बहुत शदीद गर्मी, हफ्स, अभी भी हफ्स वाला ही मौसम है तकरीबन। सब कुछ थोड़ी बहुत लग रहा है कि हवा चल रही है तो मौसम कुछ कदरे बेहतर है, क्योंकि शाम के वक्त जो है ना वो थोड़ा ठंडी हवा चलने लग जाती है, जिससे थोड़ी हफ्स में कमी हो जाती है। वैसे तो जो है ना मौसम बड़ा हफ्स वाला है, पसीना सूख कर ही नहीं देता, तो इस किस्म का कुछ मौसम चल रहा है। अभी मेहरापुर शहर के मेन रोड पे हैं, हलानी रोड। एक ही रोड है मेहरापुर में, ले दे के बड़ा रोड यही है, हलानी रोड है। ठरी मीरवा रोड है, ठरी रोड इसको बोलते हैं। ठरी सियालाबाद रोड है, पीर बसन रोड है, बस और कौन सा है, और यही 2-4 रोड है। एक प्लाटों वाले कब्रिस्तान की तरफ है, टंडो मीरवा रोड, और ये सारी चीज़ें रोड वगैरह हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट हलानी टू मेहरापुर चलने वाली, ये भी बस तकरीबन मगरिब तक चलती है, हलानी से मेहरापुर तक की ना। बैनर्स लगे हुए जी फास्ट पिज़्ज़ा के, नई वैरायटी में शायद इंट्रोड्यूस करवाई है। टाइमिंग लिखी हुई है 12 PM से 12 AM, यानी रात के 12 बजे तक, दिन के 12 से रात के 12 बजे तक। फास्ट पिज़्ज़ा, ग्रिल एंड कैफ़े, चाय वाय भी मिलती है बड़ी बेहतरीन किस्म की वहाँ पर। तो ये चीज़ें हैं। सिटी गेट आ गए जी, बाबुल फिरदौस और बाबुल इल्म। बाबुल इल्म वो जो हॉस्पिटल रोड की तरफ जाता है, और यहाँ ये गवर्नमेंट बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल है। जब बॉयज़ कॉलेज और गर्ल्स कॉलेज नहीं था तो यही था बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल, जहाँ पर जो है वो मैट्रिक के बाद तालीम हासिल की जा सकती थी। इंटर की तालीम जो है अभी भी वहाँ चलती हैं, फर्स्ट ईयर और इंटर की क्लासेस जो है। अभी पिछले दिनों जो है सोशल मीडिया के ऊपर एडवर्टीज़मेंट आई हुई थी एडमिशन्स वगैरह की। ये जी कोटरी मोहम्मद कबीर रोड, काफ़ी रौनक हो गई अब तो इस रोड के ऊपर, जो है ना आबादी वगैरह बहुत हो गई है, और दुकानें वगैरह भी बहुत खुल गई हैं इस रोड के ऊपर अब तो। काफ़ी बड़ी बड़ी जो है ना यहाँ शॉप्स ओपन है, और इस रोड के ऊपर जी वडन पोटरा जो है ना, वो वडन पोटरा जो है वो फिलिंग स्टेशन, जामिया अरबिया और जामिया मोहम्मदिया, दारुल उलूम मोहम्मदिया भी मौजूद है इस रोड पे। हलानी रोड पे दारुल उलूम अरबिया मदीनतुल उलूम, तो ये मौजूद है। बाकी इस रोड पे ये जहाँ पहले रेस्टोरेंट होता था वडन पोटरा रेस्टोरेंट, अब वहाँ पर जो है ना एक जिम खुल गया है। तो क्या नाम तो है अभी सामने लिखा भी हुआ है। बाकी शोरूम्स वगैरह भी हैं इस रोड के ऊपर। बाकी ये सीधे बड़ा स्टाइल से बना हुआ बड़ा बेहतरीन किस्म का जो है। हाँ, एस्पायर फिटनेस, पैसे वैसे जा रही हैं जी। अच्छी आबादी हो गई इस रोड के ऊपर। कोटरी मोहम्मद कबीर, KB स्कूल, ग्रीन ब्राइट पब्लिक स्कूल। बाहर देखें ना, ये पहले अड्डा वगैरह जो थोड़ा ये बाहर होता, वो अंदर था शहर में ना, ये सिटी गेट के पास जो है बाबिल इल्म के पास। अब जो है ना ये बाहर आ चुका है।
कबीर रोड के ऊपर, और इस तरफ ये जी जा रहा है बाईपास शहर का। ये जा रहा है शहर का बाईपास। ये पता नहीं क्या होगा हुआ है। बच्चे भी मस्त बोला है। ये जी मेहरापुर की एक अच्छी हाउसिंग स्कीम है। सीधे हाथ की तरफ अगर आप देखें तो मेहरापुर, आई लव मेहरापुर के नाम से काफ़ी लोग आए हुए। अच्छी आबादी है, लोग घूमने फिरने आते हैं शाम को यहाँ पर। और बैठे हुए जी लोग, ये देखें ना। और ये नहर बनी हुई है, नहर के साथ ही आई लव मेहरापुर के नाम से। बाकी इधर जो है फैसिलिटीज़ वगैरह भी काफ़ी हैं। बम बम की खुल के अभी यहाँ पर ज़ाहिर बात जहाँ आबादी होगी, पेट्रोल पंप, बाइक्स वगैरह तो रोज़ लाजमी ज़रूरत होती है। बाइक्स वगैरह की के हवाले से सेल भी बहुत अच्छी होती है। पूरा शहर है यहाँ पर। ये आप देखें ना, इस तरफ ये शहर है, ये आबादी पूरी आपको मेहरापुर की नज़र आएगी। अब ये ट्राईपोर्ट पे लगा हुआ कैमरा दिखा नहीं सकते। ये बाईपास है जी मेहरापुर का। यानी अगर आप कोटरी मोहम्मद कबीर से मेहरापुर आ रहे हैं और आपको मेहरान हाईवे पे जाना है ना, आपको शहर में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट बाहर यहाँ से ही जो है वो प्लाटों में, और प्लाटों से फिर ठरी रोड से होते हुए जो है वो मेहरान हाईवे पे जा सकते हो। ये बाईपास है। आज आपको इसकी बाईपास की सैर करवा रहे हैं जी। जॉगिंग भी कर रहे हैं जी। जॉगिंग भी चल रही है बाबा। शाम का सुहाना मौसम है जी, बड़ा बेहतरीन किस्म का। नहर में पानी चल रहा है। मेरी बाइक पे जाते हुए सेल्फियाँ ली जा रही हैं। ये आगे से टर्न है, आगे से टर्न है। और फिर जो है ये देखें ना, यहाँ भी जो है हाई स्कीम बन गई है। ये बराबर में आप देखें ना, ज़बरदस्त घर, दुकानें। हालांकि दुकानों का यहाँ फ़िलहाल तो कोई काम नज़र नहीं आता, मगर इन फ्यूचर के हिसाब से राइट साइड पे भी देखें आप, ये रोड जा रहा है सीधे हाथ पे सटाजिया की तरफ। और ये जो है ना, ये सामने रेलवे लाइन है यहाँ पर, ये सटाजिया की तरफ जा रहा है। और ये रेलवे लाइन है, ये सटाजिया को रोड जा रहा है भाई। मौसम अच्छा हो रहा है आज, होगा जल्दी है। ये जी देखें, ये बड़े बड़े पत्थर, इसके बारे में सोशल मीडिया पर काफ़ी चलता रहता है। ये मेरा रोड तो ख़राब कर रहे हैं, ये डेंजरस भी हैं। इनके ऊपर जो पत्थर जो लोड है वो बड़े बुरे तरीके से लोड किया होता है। और ये खुदा न खास्ता रोड सही बनाओ, शहर के रोड में कहीं खाके भी हैं, यानी कि कहीं वो भी हैं, ऊंचाई भी है, खड्डे वगैरह रोड के ऊपर। तो वहाँ पर बड़ा ये खतरा रहता है कि ये पत्थर वगैरह जो इसके ऊपर से गिर ना जाए, ये लोडर के ऊपर से। तो इस इशू की तरफ शहर के लोगों ने पॉइंट आउट कर रहे हैं, मगर कुछ होता नहीं है। इनको जो है ना, ये हाईवे से अगर लेके जाते हैं ना पत्थर, तो वहाँ इनको जुर्माना लगता है, क्योंकि इतना हैवी लोड ये लेकर नहीं जा सकते इसके ऊपर। तो ये यहाँ से जो है ना, इसको ये शॉर्टकट लगाते हैं। ये जो है ना, मेहरान हाईवे से लेके आते हैं, और फिर जो इनको जहाँ पर ये लेके जाना है पत्थर, वहाँ ये लेके जा रहे हैं। इस रोड साइड के ऊपर जो है ना, ये होटल्स वगैरह, चाय वगैरह के लिए लोगों ने बैठे हुए इंजॉय कर रहे हैं चाय को। और शाम को ऐसे जो है ना, ये महफिलें सजती हैं, और उन पे जो है लोग चाय वगैरह पीते हैं भाई। हाँ अच्छा जी।
ये अभी हम फाटक क्रॉस करेंगे और फिर चलेंगे यहाँ से। आज ये लंबा टूर का प्रोग्राम है। ये रेलवे फाटक आ गया जी मेहरापुर का, डाउन साइड का अप साइड का जो है वो फाटक है। ये शहर की दूसरी तरफ प्लाटों बोलते हैं। प्लाट दिवस में खाली प्लाट थे, चिटियल मैदान थे, तो इसका नाम प्लाट से मशहूर हो गया। अब तो इसको न्यू टाउन के नाम से जो है ना लोग जानते हैं, न्यू टाउन मेहरापुर, मगर ज़्यादा लोग प्लाट ही बोलते हैं, प्लाटों। कुछ खाने के लिए खिला दो। हाँ हाँ बच्चे बोल रहे हैं भाई कुछ स्नैक्स वगैरह लेते हैं इनके लिए। ले ले। पाँच मिनट का ब्रेक हो गया। ये स्नैक्स वगैरह लिए हैं जी, कुरकुरे, ये टोल वगैरह। थोड़ा सा आगे कर लो। बाइक यामाहा की थी आई थिंक बाइक ना। मैं एक देख रहा था रोड प्रिंस के नाम से, RX3 के नाम से ना, तकरीबन 10 लाख की बाइक है। और बाइक कमाल थी। राइडर जो है ना उसको चित्राल ले गया था, लवारी टनल पर वहाँ लेकर गया हुआ था। तो हैवी बाइक वगैरह ज़्यादा बेहतर है। लोग तो भाई CD70 ले जाते हैं बाबूसर टॉप पर, और 150 तो अक्सर हुंडा की 150 हो गई, सुजुकी की 150 हो गई, तो ये तो लोग लेके जाते हैं। ये तो वहाँ तक क्या नाम है अपना गुजरात पास तक ले जाते हैं, चाइना बॉर्डर तक बाइकर्स जो हैं, राइडर्स जो हैं वो लेके जाते हैं। हम भी जाएंगे कभी, इरादा है बाइक वगैरह लेंगे, फिर जाएंगे बाइक पर गुजरात पास तक जाएंगे, मतलब आप उस टॉप तक भी गुजरात पास तक इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर। ये आपको प्लाटों घुमा रही है, मिनी फ्लोर मिल है। ये इसका नाम सिंध फ्लोर मिल है। अभी शायद वो चेंज वेंज हो गया, नाम तो पता नहीं भाई। लोगों की आदत होती है ना कि घर कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो उसका मलबा सारा उठा के रोड पे डाल देना भाई। तो वो गली जो है वो ऊंची हो जाती है उनकी तरफ से, दूसरों की तरफ से नीची। बरसात वगैरह हो तो उनकी तरफ पानी ना आए, जाए दूसरों घर वालों की तरफ पानी जाए। ये मस्जिद के सामने सिक्के वाली मस्जिद कहलाती है, थोड़ी ऊंचाई पे। सामने वो जो स्टेशन बना हुआ है वहाँ मालगाड़ी वगैरह लगती थी किसी वक्त के अंदर, मेहरापुर रेलवे स्टेशन की, और वहाँ मालगाड़ी अनलोड वगैरह होती थी। अब तो वीरान हो चुका है वो। और मैं आपको जैसे बताया था अपने रेल कहीं के व्लॉग्स में बताते रहते हैं कि मेहरापुर जो है ना जंक्शन रेलवे स्टेशन है। तो जंक्शन नहीं रहा, अब तो खाली मेहरापुर ही हो गया, क्योंकि किसी वक्त के अंदर यहाँ से जो है ना ट्रेन जाया करती थी, एक है ना मीटर लाइन के नाम से मशहूर थी। तो
वो अलग से जाया करती थी, वो जाती थी आपका हलानी, कंडियारो, निशोरो, मोरो तो होती हुई वो आगे जाती थी शाहपुर जानी है शायद, यहाँ से होती हुई पटीजन जाती थी या फिर टंडो आदम तक जाती होती थी वो। तो ऐसे को ट्रैक था, तो अब तो वो सारा ख़राब हो गया था। जैन नवाबशाह से जाम साहब वगैरह ट्रैक जाता था, और बहुत सारे ट्रैक थे जो कि ना अब अबंडन हो चुके हैं। रेलवे की नाअहली ही कहेंगे इसको हम, ये उनकी वजह से। तो इतने अच्छे प्यारे ट्रैक थे, ज़बरदस्त किस्म के, लोगों के लिए अच्छी सहूलत थी। ये सामने जी स्टार कार्टन फैक्ट्री, 5 स्टार जेनिंग एंड ऑयल मिल, रहमो उमर के नाम से भी जो इसका नाम था, रहमो उमर। तो ये कराची के काठियावाड़ी मेहमान साहब थे, वो इसको चलाते थे। इस तरफ राइट साइड के ऊपर जो है ना वो सुरंग है, क्रॉसिंग है कोई रेलवे की। ये पीर वसन रोड हाल ज़्यादा पूरा ही है इसका, पीर वसन रोड का। इस तरफ जो है वो सियालाबाद रोड कहलाता है, यहाँ जो है ना ये पीर वसन रोड कहलाता है। यहाँ से ये आगे जाता है मेहरान हाईवे की तरफ। अगर ये हम जो स्टार कटन फैक्ट्री से पहले जो है दादाबाद टाउन है, लाल मस्जिद एक वहाँ पर बड़ी खूबसूरत बनी हुई है, लाल मस्जिद मेहरापुर वाली। वहाँ से रास्ता जाता है, ये पीर वसन रोड से मिलता है। ये सेम का पानी खड़ा हुआ है, यहाँ लोगों के घरों का पानी है, तो ये इस एरिया में शायद ड्रेनेज सिस्टम वगैरह नहीं है। राइट साइड में हमारे बेरिया फाउंडेशन स्कूल बना हुआ है, 11 मशीन है यहाँ पर। ये सामने फिलिंग स्टेशन है, पेट्रोल पंप। आज आपको पूरे मेहरापुर का राउंड ट्रिप करवा दूँ। इस तरफ जी मेहरापुर का डिग्री कॉलेज है, ये सियालाबाद रोड कहलाता है। अच्छा जी, यहाँ पर जो है ना डिग्री कॉलेज, इसके अलावा यहाँ पर मोनो टेक्निकल कॉलेज मौजूद है। तो काफ़ी आबादी होगी भाई इस रोड के ऊपर ना, बहुत अरसे के बाद आना हुआ है। कभी पेपर देने आए थे, कभी यहाँ से वो किया था, आई थिंक एमए वगैरह के पेपर दिए थे, या नहीं एमए तो नहीं, वैसे ही आना हुआ था शायद। बहुत अरसे के बाद आना हुआ है इस रोड के ऊपर। मैं नहीं समझता कोई 10-12 साल के बाद मेरा तो छोड़ गए। हालांकि मेहरापुर को इतना बड़ा नहीं है, छोटा शहर है, मगर इस रोड के ऊपर मुझे नहीं लगता कि कम से कम 10 साल के बाद मैं आया हूँगा, ना मुझे लग रहा है। वो निकल गया, वो गाने का वो सिस्टम वाला निकल गया वो। तब तो काफ़ी आबादी होगी भाई, इस पर दुकानें बन गई। जब तो ये ऐसे ही होता था बिल्कुल, जहाँ तो कुछ भी नहीं था इसके, तो आबादी होगी। आज ये काफ़ी दिनों के बाद जो है चक्कर लगा है। आज जुम्मे का दिन था, बच्चों ने बोला भाई चलो भाई चक्कर पे, चलो भाई। तो यहाँ भाई बड़ी आबादी होगी, दुकानें बन गई हैं भाई, बेहतरीन किस्म की भाई, जबरदस्त। नहीं होता। ये जी मेहरापुर का गवर्नमेंट बॉयज़ डिग्री कॉलेज मेहरापुर ये है। अब तो यहाँ काफ़ी आबादी हो गई है। अब आगे चलते हैं, घर चलेंगे इंशाल्लाह।
कैमरा लगा दिया दोबारा एयरपोर्ट पे। वो देखो शरिया मस्जिद भी बनी हुई है भाई, पहले तो नहीं होती थी। तो बस भाई वक्त के साथ है। नहीं चल लेता बेगम फरमाने ये हला नहीं चल लेते। हमने आज पूरे मेहरापुर का राउंड ट्रिप कर लिया। बहुत अरसे बाद आया इस रोड के ऊपर ना, कोई 10 साल हो गए मैं आया था। मैं तो हालांकि मेहरापुर को इतना बड़ा शहर नहीं, छोटा शहर है, मगर देख लेनी आना ही नहीं हुआ, काफ़ी अरसा हो गया है। तो यहाँ बड़ी दुकानें शुकानें बन गई भाई। बस सिग्नल खा के अपने से मत मसरूफियत की अपनी अपनी तरजीहात की बात है। कहाँ पर जा रहे हैं? नानी चले देखते हैं यहाँ कोई सिटी बन गई है, शाह सिटी। मोनो टेक्निकल कॉलेज को बकायदा देखने का ये पहली दफ़ा ही इत्तेफाक हुआ है। बिल्डिंग अच्छी बनी हुई मोनो टेक्निकल कॉलेज की ना। ये आपको अगर हम दिखाएं तो इस तरफ ये देखें जी, मोनो टेक्निकल कॉलेज की बिल्डिंग अच्छी बेहतरीन किस्म की बिल्डिंग बनी हुई है जी। यहीं से हम कम देंगे इंशाअल्लाह ताला। इधर क्यों जा रहे हैं? ये जी मोनो टेक्निकल कॉलेज मेहरापुर का कॉलेज को कॉलेज है बाबा। बेटा कॉलेज बोल लो या कॉलेज बोल लो। मैं तो कॉलेज बोलता हूँ, कॉलेज। ठीक है जी, आप कॉलेज बोल लो। वो होटल में जाएंगे। हाँ? पापा मम्मा कह रही बर्गर खाने चलना, मैं आपको पैसे दे दूंगी। अच्छा चलो मेरे को फ्रेंचाइज खिला दो, चलेंगे बर्गर खाने। नहीं अभी तो कहीं भी नहीं, अब तो घर चलेंगे सीधा। क्यों? पापा मम्मा बोल रहे हैं लाने को माला। हलानी का इतना लंबा चक्कर डला लिया, मगरिब की नमाज का टाइम होने वाला। ये रास्ता नहीं है क्या? ये नेशनल वोकेशनल एंड ट्रेनिंग कमीशन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के रीजनल ऑफिस कराची से जी। मोनो टेक्निकल कॉलेज जी, बिल्डिंग अच्छी बनी हुई है, खूबसूरत। पहली दफ़ा ही देखने का इत्तेफाक हुआ है इतनी गौर से इस बिल्डिंग को, क्योंकि आना आपको बताया ना कोई 10 साल के बाद ही आया हूँ। अब मुझे लग रहा है अंदाज़ा मुझे हो गया इतना अर्सा ना। इस रोड पर कोई काम ही ऐसा हमें नहीं पड़ता। वहाँ तक आते हैं, फाटक वगैरह तक आए हैं उस रोड तक ना, अपना सियालाबाद रोड, वो अपना पीर वसन रोड और जहाँ सियालाबाद रोड ये शुरू होता है। ये रोड भी एक बीच में बना हुआ है, ये पता नहीं कहाँ जाता है। अच्छा तो ये घर की तरफ चलेंगे। वो बनाते हैं ना, यहाँ पे हम मजे करते हैं। आगे रेगिस्तान है, इधर हम बैंक चला के ये सियालाबाद रोड गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज। डिग्री कॉलेज है। बॉयज़ डिग्री कॉलेज है, गर्ल्स डिग्री कॉलेज बाहर है वहाँ पर हलानी रोड के ऊपर गोदाम के पास, वहाँ पर है गर्ल्स डिग्री कॉलेज। नहीं बेटा मैंने तो हायर सेकेंडरी स्कूल से पढ़ा है, वो बाबुल इलम जो है सिटी गेट के पास जो है। वक्त के साथ जी सारी चीज़ें तब्दील हो जाती हैं। पानी की बोतल लाओ। हाँ बस अभी घर पहुँचने वाले बेटा। नहीं पापा पानी पिलाओ। हाँ मैंने जलेबी देखी है। चले बेटा, शाम को जल्दी मिलती है बेहतरीन फ्रेश जलेबी। आपको रसगुल्ला भी मिलेंगे, रसगुल्ला आज लाओ। कल अम्मी कहते रसगुल्ला ले आना मेरे लिए। हट, मेरे लिए जलेबी ले चिप्स आना। क्यों नहीं 40 बस अभी तो ले ली ना आपने बेटा, चिप्स से कल बर्फी खिलाई क्या आपको, पता था? तो अभी स्नैक्स वगैरह दिलवा दिए। अभी रात का खाना खाएंगे जाके। अभी मुझे क्या पता था? मिठाई ले ये जवार है आई थिंक, जो रोड के ऊपर जो है। तो जलेबी
आज मेरापुर का राउंड ट्रिप हो गया। अभी तक जो हमने कोई 10 किलोमीटर गाड़ी चला दी थी मेरापुर में। पापा शाम को जलेबी भी अच्छी मिलती है हाँ और शाम को रसगुल्ले भी अच्छे मिलते हैं। मामा जलेबी ला दो ना। हाँ बेटा, 1 मिनट अभी इस रोड पे थोड़ी जलेबी, उस रोड पे दूसरे रोड पे ये क्या है? काटन है। ये दिला ये जी यहाँ कॉटन फैक्ट्री होती थी, अभी तो नाम इसका पता नहीं ये है या चेंज हो गया है। मुगल कॉटन फैक्ट्री राइट साइड के ऊपर। अभी नाम इसका अल मदीना कॉटन जींस हो गया, जिनिंग फैक्ट्री हो गया। अजानें भी शुरू हो गई हैं जी मगरिब की। ये जी बेरिया फाउंडेशन स्कूल राइट साइड के ऊपर। ये जी सियालाबाद रोड। लोधी चौक हलानी रोड से निकलता है, ये सियालाबाद रोड शुरू होता है। और ये यहाँ पर लेफ्ट साइड के ऊपर जी एजुकेटरी स्कूल, बच्चे यहीं पढ़ते हैं एजुकेटर्स में। आज जुम्मे का दिन है तो शॉप वगैरह बंद ही हैं। बाइक्स वालों ने लाइट्स वाइट्स भी ऑन कर दी हैं। फिलहाल हमें तो जरूरत है नहीं अभी बाइक लाइट्स की। उधर रोशनी अब तक इतनी है कि इसमें ड्राइविंग आसानी से की जा सकती है जी। जलेबी की ये पापा कल भी आपको दिलाई थे बर्फी। जलेबी जलेबी देखिए जलेबी दिला जलेबी पीछे दिखी थी मेरे को जलेबी इसको जलेबी सियालाबाद रोड के ऊपर राइट साइड के ऊपर लेफ्ट साइड पे जामा मस्जिद उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और राइट साइड के ऊपर ये शाहनवाज फिलिंग स्टेशन। फिर इसके बाद लेफ्ट साइड के ऊपर ये लोधी बेंगलो है, और आगे जो है ना वो स्ट्रेट बिल्कुल लोधी चौक। स्टेशन रोड में जाना पड़ेगा।
आ गई लोरी चौक। आजकल आम आए हुए जी, चौसा भी आ गया आम, मिठाई की दुकान। लंगड़ा, सिंगड़ी ये मौजूद है आम, और इसके अलावा देसी आम वगैरह भी मौजूद है आई थिंक। पापा प्लीज गाड़ी में खिला दो। नहीं बेटा, बाइक से चलेंगे। अभी ये आ गई है बैक टू द पवेलियन। खा देगा। भाई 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 बैक टू द पवेलियन जी, घर पहुंच चुके हैं। लाइट भी आई हुई है, ये गए थे जब भी थी लाइट। शेड्यूल चेंज हो चुका है। ये घर हम आ गए जी। उम्मीद करते हैं आपको व्लॉग पसंद आया। व्लॉग पसंद आया तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।